गाड़ी को डायग्नोस करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। जैसे ही हमने डायग्नोसिंग स्टार्ट किया तो आपके सामने ही कंडीशन है कि गाड़ी को जैसे ही हम सेल्फ ले रहे हैं तो गाड़ी का फ्यूल बिल्कुल भी नहीं आ रहा। इसका मतलब है कि गाड़ी का जो फ्यूल पंप है वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा, जो कि कंडीशन आपके सामने है। अभी खाली स्विच ऑन भी किया है, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट भी किया है तो फ्यूल बिल्कुल भी नहीं आ रहा, जो कि कंडीशन मैंने आपको दिखा दी है। अस्सलामुअलैकुम। तो फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी कौन सी है जी? होंडा सिविक ओरियल टर्बो 2023 मॉडल गाड़ी है, जो कि हमारे पास आई है मिसिंग की प्रॉब्लम को लेके। तो गाड़ी कस्टमर कह रहे हैं कि मेरी डीलरशिप मेंटेन्ड है। अब कौन सी डीलरशिप से मेंटेन्ड है? हमारे पास गाड़ी का किसी किस्म का कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। तो गाड़ी के अंदर मसला क्या है? सबसे पहले गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। अभी आप देख सकते हैं गाड़ी को हमने स्टार्ट कर लिया है, लेकिन स्टार्ट होने के बाद गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या आ रही है कि गाड़ी को जैसे ही मैं आरपीएम तेज़ करूंगा गाड़ी की, तो गाड़ी आरपीएम जैसे प्रॉपर गाड़ी होती है ना, फोर्स के अंदर गाड़ी आरपीएम तेज़ करती है, उस तरह से आरपीएम पूरे ले भी नहीं रही है। ये चेक करें, मैंने रेस दबाई हुई है तो गाड़ी बिल्कुल स्लो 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 आरपीएम 4000 पे लेके जा रही है। ठीक है, और अब मैं आरपीएम छोड़ूंगा तो ये देखें क्या करती गाड़ी। ये आरपीएम नीचे गिराती है, नीचे गिराए गाड़ी ऐसे मिसिंग करने की कोशिश करती है, और मिसिंग करने के बाद गाड़ी ऐसे करती जैसे बंद हो जाएगी। ये चेक करें, ये दोबारा से मैं चेक कराता हूँ। ये आरपीएम इतने गिराती है, गिराने के बाद फिर आरपीएम, लेकिन दोबारा से मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। जैसे मैंने रेस तेज की है, आरपीएम ऐसे गिराती है गाड़ी। ये हालांकि आरपीएम एक जगह पे रुकने चाहिए, रुक के आरपीएम गाड़ी को ऊपर लेके जाने चाहिए। तो पे गाड़ी आरपीएम लेके आती है, आरपीएम लेके आने के बाद आरपीएम गिरा के गाड़ी दोबारा से आरपीएम तेज करती है। ये आप चेक करें। अब गाड़ी के अंदर जो फ्यूल का एरर आ रहा था वो हमने चेक कर लिया है, अब तो एरर नहीं दे रही गाड़ी। लेकिन अभी गाड़ी को बंद करते हैं। बंद करने के बाद गाड़ी के प्लग्स वगैरह चेक करते हैं कि गाड़ी की क्या कंडीशन है। फाइनली गाड़ी को डायग्नोस करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया था। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद जो भी कंडीशन थी मैंने सारी आप लोगों को दिखा दी है। अभी गाड़ी के जो स्पार्क प्लग हैं सबसे पहले वो ओपन करते हैं, उनकी कंडीशन देखते हैं कि प्लग जो हैं वो जन है या आफ्टर मार्केट लगे हुए हैं या डैमेज तो नहीं है, ताकि सारी चीज़ों को प्रॉपर हम स्टेप बाय स्टेप देख भी लें। तो सारी साथ गाड़ी का जो फ्यूल रेल थी वो भी हमने चेक कर ली है। जितने भी सेंसर्स वगैरह के ग्रिप वगैरह हैं उनको भी थॉरली एक दफ़ा चेक कर लेंगे, ताकि जो भी मसले मसाइल हैं उनको हल करके गाड़ी कस्टमर को डिलीवर करें। तो गाड़ी की अगर इग्निशन कॉयल की बात की जाए तो इग्निशन कॉयल बिल्कुल ठीक है, जो कि कंडीशन मैंने कहा मैं आप लोगों को भी दिखा देता हूँ, ताकि आप लोगों को पता हो कि इस तरह की कंडीशन के अंदर आपने क्या काम करना है। देखिए, मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियोज़ के अंदर ये चीज़ें डायग्नोस करके बताई हुई हैं कि आपने कभी भी ऐसी गाड़ियों के अंदर आफ्टर मार्केट लोकल पार्ट इस्तेमाल नहीं करने। जब भी आप गाड़ी के अंदर लोकल पार्ट इस्तेमाल करेंगे तो गाड़ी आपको तंग करेगी। अब इसका जो स्पार्क प्लग हैं हमने ओपन कर लिए हैं। प्लग ओपन होने के बाद पता चला है कि ये आफ्टर मार्केट लोकल डले हुए हैं। अब गाड़ी की अगर माइलेज की बात की जाए तो गाड़ी की माइलेज 30,000 किलोमीटर चली हुई है। लेकिन अब ये प्लग किसने डाले हैं, कहाँ से डले हैं, इसका कोई भी आइडिया नहीं है। अब बिफोर एंड आफ्टर प्लग मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये हमारे पास एक यूज़ प्लग पड़े हुए हैं। अब दोनों के प्लग की कंडीशन आपके सामने है। बिफोर एंड आफ्टर दोनों प्लग मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ डिटेल के अंदर, ताकि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जितने भी लोग मुझे फॉलो करते हैं, उनको पता होना चाहिए कि आपने प्लग किस तरह के डालने हैं। देखिए, इस तरह के लोकल प्लग आफ्टर मार्केट जब आप गाड़ी के अंदर डालेंगे, ये टर्बो चार्ज गाड़ियाँ हैं, इनमें लोकल प्लग नहीं चलते। ये टिप डैमेज होगी, टिप डैमेज होकर इंजन के अंदर गिरेगी तो बाद में आपकी गाड़ी का इंजन पूरा डैमेज होगा, आपको कंप्लीट इंजन रीबिल्ड करना पड़ सकता है। देखिए, मैंने इससे पहले भी एक गाड़ी का व्लॉग कंप्लीट बना के दिखाया था, जिस गाड़ी की टिप डैमेज होकर इंजन के अंदर गिरी थी और इंजन डैमेज हुआ और फिर कंप्लीट इंजन को रीबिल्ड करना पड़ा था। वो 2003 मतलब 23 या 24 मॉडल की RS टर्बो गाड़ी थी, जिसका काफ़ी पहले मैंने व्लॉग्स भी बनाए थे। अभी भी आप कंपेयर कर देख सकते हैं दोनों प्लग। अब ये जो पुराना वाला प्लग है ये किसी और गाड़ी का है सेम मॉडल का है, लेकिन यूज़ प्लग है। मैंने कहा जस्ट मैं दोनों साइडों से आपको कंपेयर करके दिखा भी देता हूँ। तो कस्टमर कह रहे हैं कि फ़िलहाल आप एक काम करें, प्लग आप अपनी तरफ से लगा के इसके अंदर देख लें कि गाड़ी की परफॉर्मेंस बेहतर होती है या नहीं होती है। तो प्लग वगैरह हमारे लग चुके हैं। प्लग वगैरह कंप्लीट करने के बाद अभी इसकी जो कॉइल्स हैं उनको फिट करते हैं। उनको फिट करने के बाद दोबारा से गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और मज़ीद डायग्नोस करने वाला काम स्टार्ट करते हैं। देखते हैं कि जो शुरू वाली मिसिंग है क्या वो ठीक होती है या नहीं होती है, क्योंकि लोकल प्लग जो हैं वो अच्छे से स्पार्क भी नहीं करते। अच्छे से स्पार्क जब नहीं करेंगे तो गाड़ी आपको तंग करेगी। तो प्लग वगैरह लग चुके हैं, कॉइल्स वगैरह भी लग चुकी हैं, गाड़ी के अंदर हम आ चुके हैं। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने के बाद कंडीशन आप लोगों को दिखाते हैं कि आरपीएम
अभी भी गाड़ी ड्रॉप करती है या नहीं करती है। तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। गाड़ी स्टार्ट होने के बाद कंडीशन आपके सामने है। आरपीएम 1 टाइम हमने दिए हैं तो आरपीएम बिल्कुल स्टेबल है, आरपीएम ड्रॉप नहीं किए। अब सेकंड टाइम दोबारा से आरपीएम तेज़ करके हमने जैसे छोड़े हैं तो अभी भी गाड़ी के आरपीएम बिल्कुल स्टेबल हैं, अभी भी गाड़ी प्रॉब्लम नहीं कर रही है। लेकिन गाड़ी के अंदर थोड़ी सी मिसिंग फील हो रही है, वो किस चीज़ की वजह से है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं गाड़ी के जो चेक इंजन लाइट्स हैं वो भी ऑन हो चुकी हैं। बेसिक गाड़ी के जो आरपीएम ड्रॉप होने वाला मसला था वो तो ठीक हो चुका है, लेकिन अब गाड़ी बंद हो रही है और साथ ही साथ चेक इंजन लाइट्स ऑन हो चुकी हैं। अब कंप्यूटर इस एचडीएस लगाते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर एरर किस चीज़ के हैं। उन एरर को क्लियर करेंगे, देखते हैं कि वो एरर क्लियर होते हैं या नहीं होते हैं। लेकिन कंप्यूटर लगाते हैं, कंप्यूटर लगाने के बाद सारी कंडीशन में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाते जाऊंगा, ताकि मेरे सब्सक्राइबर, मेरे व्यूवर्स, जितने भी लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं, उनको पता होना चाहिए कि गाड़ी के अंदर किस तरह की आपने काम करने हैं और किस तरह की बाद में आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती हैं। तो कंप्यूटर जैसे हमने लगाया है तो अभी 2 एरर आए हैं। एक आ रहा है केम सेंसर का और दूसरा आ रहा है लो फ्यूल रेल का मतलब प्रेशर का। अब लो फ्यूल रेल प्रेशर क्यों आ रहा है वो डायग्नोस करेंगे कि हो सकता है इसका जो फ्यूल टैंक के अंदर फ्यूल पंप लगा हुआ है वो फ्यूल प्रॉपर नहीं दे रहा, फ्यूल रेल के अंदर जितना फ्यूल होना चाहिए, उस वजह से एरर गाड़ी दे रही है और साथ ही साथ गाड़ी मिसिंग करके बंद भी हो रही है। अब ये एरर जो है इनको ख़त्म करते हैं, क्लियर करते हैं और दोबारा देखते हैं क्या ये एरर जाते हैं या नहीं जाते, ताकि सारी चीज़ों को अच्छे से डायग्नोस करके आप लोगों को बता दें कि गाड़ी को हमने कैसे डायग्नोस किया, कैसे मसले मसाइल थे, कैसे हमने इसको गाड़ी को क्लियर किया है। अब ये एरर क्लियर करते हैं, क्लियर करने के बाद आप लोगों को दिखाते हैं कि गाड़ी के एरर ख़त्म होते हैं या नहीं होते हैं। सम टाइम क्या होता है, टेम्परेरी एरर होते हैं, जब आप उनको क्लियर करते हैं तो एरर ख़त्म हो जाते हैं। सम टाइम जब गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम होगी, सेंसर की, वायरिंग की या मतलब किसी भी और चीज़ की, थर्ड पार्टी की हो सकती है, तो उसके बाद एरर नहीं जाते। अभी कंडीशन आपके सामने है, अभी एरर जो हैं वो जैसे क्लियर होते हैं मैं आप लोगों को बता भी दूंगा और उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं क्या लो फ्यूल प्रेशर का एरर आता है या नहीं आता है। हमारे सेंसर के जो एरर थे वो क्लियर हो चुके हैं। गाड़ी को दोबारा से हमने स्टार्ट किया है। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद कंडीशन आपके सामने है, गाड़ी अभी भी स्टार्ट नहीं हो रही है। गाड़ी के अंदर दोबारा से सेम प्रॉब्लम आना शुरू हो चुकी है। मतलब जो प्लग की वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी वो तो ठीक हो चुकी है, लेकिन अब भी गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही। जैसे स्टार्ट हो रही है तो बार बार ये बंद हो रही है। अब ये मसला क्यों आ रहा है, बोनट हुड ओपन करते हैं, इसकी जो मेन फ्यूल लाइन है वो ओपन करके आपको दिखाते हैं क्या फ्यूल आता है या नहीं आता है, ताकि मैं सारी चीज़ें आप लोगों को दिखा सकूं। अभी आप देख सकते हैं सेल्फ हम लगा रहे हैं लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। जैसे फ्यूल का हमने पाइप उतारा है तो फ्यूल जो है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा, जो कि कंडीशन आपके सामने है। अभी हमने जस्ट स्विच ऑन भी किया है, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट भी किया है, लेकिन फ्यूल नहीं आ रहा। इसका मतलब है कि फ्यूल टैंक के अंदर जो फ्यूल फिल्टर लगा हुआ है, फ्यूल पंप लगा हुआ है, वो फ्यूल नहीं दे रहा। जब वो फ्यूल देगा तो फ्यूल जो है जैसे फ्यूल रेल के अंदर, इंजेक्टर के अंदर जाएगा तो लो फ्यूल वगैरह जो एरर है वो भी नहीं आएगा और साथ ही साथ गाड़ी की जो मिसिंग और बाकी जो मसले मसाइल हैं वो भी ठीक हो जाएंगे। अब ये सारी चीज़ें हमने कस्टमर को गाइड कर दी हैं। अब इसके बाद इसका जो फ्यूल पंप है उसको ओपन करते हैं। उसको ओपन करने के बाद उसकी कंडीशन भी आप लोगों को दिखाते हैं कि उसके क्या हालात हैं। फ्यूल पंप ओपन करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। जैसे इसकी सीट्स हमने ओपन की हैं तो देखने में लग रहा है कि इस फ्यूल पंप को, फिल्टर को पहले भी किसी ने ओपन किया हुआ है। वो क्यों ओपन किया हुआ है वो अब कोई आइडिया नहीं है। कोई कस्टमर कह रहे हैं कि मैंने तो जब से गाड़ी ली है मैंने तो ये कोई भी काम नहीं किया। देखिए अगर काम किया है तो ये चीज़ें ओपन हुई हैं, किसी ने आफ्टर मार्केट स्पार्क प्लग डाल दिए हैं, हमने तो नहीं डाले, ना हमारे पास गाड़ी का रिकॉर्ड है। अब ये मेंटेनेंस कहाँ से होती रही है, क्या सिस्टम है, इसका कोई आइडिया नहीं है। साथ ही साथ अभी ये वाला पॉइंट आप देख सकते हैं, मैं आपको छोटा सा बता भी दूंगा फिर फिल्टर का ये कहाँ पे होना चाहिए और ये किस जगह पे है। ये इस पॉइंट पे होना चाहिए और ये जो है वो ये निशान साइड पे हो चुका है। इसका मतलब है कि ये फ़िल्टर पहले भी किसी ने ओपन किया हुआ है। तो ये फिल्टर था, फ्यूल पंप के अंदर फ़िल्टर था जो कि हमने इसका निकाल लिया है और इसकी कंडीशन आपके सामने है। अब इसका जो स्टैंडर है ये भी डैमेज था। अब दोबारा से आप देख सकते हैं इस तरह से इसको अलग नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये हो सकता है कि फ्यूल पंप जो है पहले भी किसी ने चेंज किया हो या इसको कुछ ना कुछ काम किया गया है, क्योंकि ऐसे डैमेज ये नहीं होता। अब दूसरा फिल्टर जो था
पंप के लगाने के बाद हमने बंद कर दिया है। उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करके कंडीशन आपको दिखाते हैं ताकि हर चीज़ बिफोर एंड आफ्टर आप लोगों को शेयर की जाए, क्या क्या मसले मसाइल थे। अब बाकी की डिटेल आपको शेयर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो फाइनली गाड़ी के जो स्पार्क प्लग थे वो भी हमने चेंज कर दिए हैं। स्पार्क प्लग चेंज करने के बाद इसका जो फ्यूल पंप था उसके अंदर प्रॉब्लम थी, वो भी हमने चेंज कर दिया है। अब ये कुछ समझ नहीं आ रही है कि गाड़ी के साथ हुआ क्या है, कहाँ से काम हुआ है, क्योंकि इसके अंदर जो पंप लगा हुआ था वो भी आफ्टर मार्केट लगा हुआ था, जिसमें उसकी जो लोअर पंप की जो शेनर था वो भी डैमेज था। अभी आप देख सकते हैं गाड़ी के अंदर किसी किस्म की कोई मिसिंग नहीं है और गाड़ी के जो आरपीएम है वो भी बिल्कुल स्टेबल है। मैंने देखा, मैंने आरपीएम दी और गाड़ी के आरपीएम बिल्कुल स्टेबल हैं। अभी पहले क्या कर रही थी, गाड़ी यहाँ से ड्रॉप कर रही थी और सारी साथ चेक इंजन लाइट्स वगैरह भी ऑन कर रही थी गाड़ी। तो अभी गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% डन हो चुकी है। ये आप चेक करें, बिल्कुल ओके है। अभी मैंने गाड़ी को बंद किया, बंद करने के बाद मैंने गाड़ी को दोबारा से स्टार्ट किया तो गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके है, किसी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। गाड़ी 100% डन हो चुकी है। अभी गाड़ी को कंप्लीट करते हैं और कस्टमर को डिलीवर करते हैं। थैंक यू।